हमारे दुकान के पास इतना छोटा सा पप्पी कहाँ से आ गया जाने के लिए वीडियो को पूरा देखिए। सुबह सुबह मैं अपने वस्त्र को धारण करके और निकल जाता हूँ सरकारी राशन दुकान की तरफ। सरकारी दुकान में अपना फिंगरप्रिंट दे के तत्पश्चात अपना काम वही खत्म कर लेता हूँ। फिर वहाँ से सीधा आ जाता हूँ गोडाउन की तरफ। गोडाउन पहुँच के देखा तो छोटू मन लगा अपना काम कर रहा है और दूसरी तरफ हमारे नाड़ू भाभी मैदा के साथ कुश्ती खेल रहे हैं, मतलब मैदा को सान रहे हैं। फिर सब्जी बनाने के लिए हम लोग कढ़ाई को गर्म करके मसाला को भी फ्राई कर लेते हैं। फिर हमारा सब्जी भी हो जाता है तैयार। फिर शाम को हम लोग निकल जाते हैं दुकान के लिए। फिर ये छोटू खाया चिकन रोल और फिर इससे चिकन रोल का फीडबैक लिए। टेस्टी लगा? हाँ बहुत टेस्टी लगा। और फिर मैं निकल जाता हूँ पार्सल पहुंचाने के लिए। फिर पार्सल पहुंचा के जैसे आया तो देखा इधर सूप गर्म हो रहा था। ये छोटा सा पप्पी अपने परिवार से बिछड़ गई थी और इधर उधर भूखे प्यासे घूम रही थी, तो हम लोगों ने इसे चिकन खिला दिया।